जय जगन्नाथ सांग मैंने बेस्ट मोनाली चैनल को आपण मन को स्वागत। चलते आम बनवा आज काढ़ार पानी गरम करवा अदा गोलमरीच तेजपत्र अलैच लवंग दालचीनी तुलसी पत्र सब पके गोले नवा 5 मिनट आम छाड़ीदे फुटापी घोरईदेवा हलदी चूना पके गोले नवा किसी समय फुटीगला आम गोटे पात्र काढ़ीदेवा पात्र काढ़ी सारा टिके महू पकई गोले प्रस्तुत होगा आम काढ़ा। चलतु काढ़ा पीवा थंडा काशरू आम मुक्त रहा।